Good morning, class 8. Myself, Ranjit Kumar. I welcome you all in the e-learning program of Modern English School, Kunti Nagar, Nawada. Today, we are going to start new chapter, that is synthetic fiber and plastic. And this is the first video lecture. In this chapter, we have to discuss about synthetic fiber and plastics. So, actually, first I would say what you are going to achieve or what you are going to learn at the end of this chapter. At first, we will see synthetic fiber. What are synthetic fiber? Why it is called synthetic fiber? Then we will learn about different types of synthetic fiber. What are the synthetic fibers? Means like rayon, nylon, acrylic, polyester, different type of synthetic fiber, their uses. After that, we will learn about the characteristic of synthetic fiber. Means kaun se gun hai synthetic fiber ke. Why we need to make synthetic fiber? Hum log ke paas pehle se hi natural fibers the. Like wool, silk, cotton, jute, flax, already मेरे पास natural fibers थे. So उसमें कौन सा ऐसा गुण नहीं था जिसके कारण हमको synthetic fiber बनाना पड़ा. So characteristic of synthetic fiber. After that we will see plastics. After plastic, what are the application of plastic? Where we use plastic? Type of plastic. And we will see that characteristic of plastic. What are the characteristic of plastic? And at the end of the chapter, we will learn about the plastic and the environment. Plastic or environment ke baare mein hum log padhenge at the end of the chapter. These all things we are going to see in this chapter. So start first thing first. What is synthetic? Synthetic, you all know, man-made. Means something which is not found in nature and it can be synthesized in laboratory or industry or factory, usko synthetic bolenge. Fibers are thread-like material that is strong and flexible enough to convert it into fabric. Yaad hoga class 6 mein aap padhe honge. What is fiber? आप class 6 में भी पढ़े थे fiber to fabric. Class 7 में भी पढ़े थे. Class 6 में you have seen different type of fibers, natural fibers, in that animal fibers. Animal fibers include wool, silk that we get from the wool we get from the sheep, and the silk we get from the silkworm, that is sericulture. All these things you have seen in class 7. In class 6 you have seen how fibers are obtained and many fibers are twisted together, means many fibers are twisted together to form yarn, and yarn in used to, means yarns are woven into fabric, and this fabric it is stitched to make cloth. This you have seen in class 6. So in class 7 you have seen natural fibers. In class 8 you have to see synthetic fiber. So before directly jumping to the synthetic fiber, I must tell you what is a fiber. Fiber is a thread-like structure or the material that is strong and flexible, and it is converted into fabric. Class 6 mein kya padhe the? Thin long structure is called fiber. ये क्लास 6 की बात हुई. अब आप क्लास 8 में आ गए, डेफिनेशन थोड़ा सा बदल जाएगा. ओके, सो फाइव, दीज आर द फाइबर्स. फाइबर्स आर ऑफ टू टाइप, नेचुरल फाइबर, सिंथेटिक फाइबर. नेचुरल फाइबर इज ऑफ टू टाइप, प्लांट फाइबर्स, एनिमल फाइबर. प्लांट फाइबर कॉटन, जूट, फ्लेक्स, दीज आर ऑब्टेन फ्रॉम प्लांट, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड प्लांट फाइबर. एनिमल फाइबर लाइक वूल, लाइक सिल्क दैट वी गेट फ्रॉम द एनिमल्स, these are called animal fiber. Synthetic fibers, man-made fibers or fibers that are made in industry is called synthetic fiber. तो ये class 6 की बात थी. Class 7 में हम बोलेंगे fibers obtained through different chemical processes in the industries are known as synthetic fibers. Definition थोड़ा सा तो standard बढ़ाइएगा.
क्लास सिक्स वाला डेफिनेशन कितना दिन तक याद रखिएगा। ओके सो फर्स्ट इज फाइबर, ए फाइबर इज ए थ्रेड लाइक मटेरियल दैट इज स्ट्रॉन्ग एंड फ्लेक्सिबल एनफ टू बी कन्वर्टेड इंटू फैब्रिक, इट इज कॉल्ड फाइबर टाइप्स। नेचुरल फाइबर्स इट इज ऑफ टू टाइप, प्लांट फाइबर्स और एनिमल फाइबर्स। एग्जाम्पल कॉटन जूट, एग्जाम्पल उल सिल्क, सिंथेटिक फाइबर्स, एग्जाम्पल रेयॉन नायलॉन पॉलीस्टर ईटीसी। ओके सो डेफिनेशन इज ऑफ सिंथेटिक फाइबर्स, फाइबर्स ऑब्टेन्ड थ्रू different chemical processes in the laboratory or industries, in the industries are known as man-made or synthetic fibers। Example यही है, rayon, nylon, acrylic, etc। So these are the example of synthetic fiber. Don't ask me what is natural fibers. Fibers that we obtain from the nature is called natural fibers. So you all know from the junior classes. Okay. This you have seen. So before directly jumping into the synthetic fiber, some terms are there that you need to know. That is polymer, monomer and polymerization. These three terms you need to be familiar with. आपको इन चीजों को समझना होगा तभी हम डायरेक्टली सिंथेटिक फाइबर में जंप कर सकते हैं। ओके चलिए बेसिक से बात करते हैं, क्लास थ्री की बात करते हैं। क्लास थ्री you know that during photosynthesis glucose is made, समझने की जरूरत नहीं है हमको, रटवाने की जरूरत नहीं, आप इसको जानते हैं। क्लास थ्री बच्चे को हम पढ़ा रहे हैं, हमको मालूम है। सो दिस ग्लूकोज इज स्टोर्ड इन द प्लांट, मीन्स इन द प्लांट बॉडी इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च। मतलब ये समझिए
कि ये एक रुपया का सिक्का है और ये 1000 का नोट है, मतलब you are collecting 1 rupee coin daily, you have 1001 rupee coin. You went to the bank and you told that please convert it, make it easy to carry. Simply they will collect 1000 coins from you and he will give you 1000 रुपी नोट. अब 1000 नहीं चलता है, 2000 चलता है, 2000 मान लो, नो प्रॉब्लम. चल, ये क्या है? ये एक स्मॉल यूनिट है, ये एक बड़ा यूनिट है, इसी से मिलकर ये बना है. तो ये वर्ड पॉली, पॉली मींस होता है मेनी और मन मींस होता है यूनिट, मोनो मींस होता है वन, मन मींस होता है यूनिट. सो कैन यू इमेजिन, सी मेनी ग्लूकोज मॉलिक्यूल ज्वाइन टुगेदर टू फॉर्म स्टार्च. मींस हियर इफ वी आर टॉकिंग अबाउट ग्लूकोज, एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल, जैसे समझाने के लिए सिर्फ बता रहे हैं, आपको ये जानना जरूरी नहीं है, ये आपसे कोई नहीं पूछने जा रहा है, बस समझाने के लिए बता दे रहे हैं. मान लीजिए कि ये ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल है, एक और ये ग्लूकोज मॉलिक्यूल है, ये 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 यहाँ पे हाइड्रोजन OH, H OH, H OH, H OH, OH CH2OH, इसी प्रकार इसमें भी होगा H OH, अब बाकी लिखने की जरूरत नहीं है. तो दो ग्लूकोज मॉलिक्यूल है. अभी क्या होगा, ये OH और ये हाइड्रोजन ये आपस में जुड़ के वाटर मॉलिक्यूल बनाएंगे और इन दोनों के बीच में एक बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा और ये दोनों ग्लूकोज मॉलिक्यूल जुड़ गए. तो जब ये नहीं जुड़ा हुआ था तो ये एक सिंगल यूनिट था, तो इसको बोलते हैं मोनोमर. अभी की दो जुड़ गए हैं तो इन दोनों को बोलेंगे डाइमर. अभी सोच लो कि ऐसा ऐसा लाखों यूनिट, नंबर ऑफ यूनिट है, तो इसको क्या बोलेंगे, पॉलीमर. सिंपल सी बात, कोई भी एक छोटा यूनिट आपस में केमिकल बॉन्ड बना के एक बड़ा यूनिट बनाए तो उस बड़े यूनिट को पॉलीमर बोलेंगे, छोटे यूनिट को मोनोमर बोलेंगे, इस प्रोसेस को पॉलीमराइजेशन बोलेंगे. एक और एग्जांपल ले लीजिए, जैसे मान लेते हैं प्रोटीन. प्रोटीन क्या है, प्रोटीन इज ए पॉलीमर ऑफ अमाइनो एसिड. मगर हमारे बॉडी में बहुत सारे अमाइनो एसिड हैं, तो एक अमाइनो एसिड डॉट नंबर ऑफ अमाइनो एसिड, तो ये क्या हो गया, पॉलीमर ऑफ अमाइनो एसिड, इसको क्या कहते हैं, प्रोटीन कहते हैं. बात समझ में आई? सो प्रोटीन इज ए पॉलीमर ऑफ अमाइनो एसिड. हमारे बॉडी में 23 टाइप के अमाइनो एसिड पाए जाते हैं, ग्लाइसिन, एलेनिन, वैलिन, ल्यूसिन, आइसोल्यूसिन, प्रोलिन, ट्रिप्टोफैन, बहुत सारे पाए जाते हैं. आपको उससे मतलब नहीं है, आपको समझना क्या है, कोई भी एक स्मॉल यूनिट अपने ही जैसे और स्मॉल यूनिट से जुड़कर इस स्मॉल यूनिट को क्या बोल रहे हैं, मोनोमर. और बहुत सारा, हजारों लाखों जब जुड़ जाएंगे तो ये क्या बनाएगा, पॉलीमर. तो उसी प्रकार नेचुरल पॉलीमर क्या है, कॉटन, उल, सिल्क, ये सब क्या है, ये नेचुरल पॉलीमर है. सिंथेटिक पॉलीमर किसको कहेंगे, तो भाई सिंथेटिक पॉलीमर कहेंगे रेयन, नायलॉन, पॉलिएस्टर. अब इसको समझाने के लिए एक और तरीका करते हैं आप लोगों को. मान लेते हैं कि ये एक मोती का माला है, आपके बुक के अनुसार ये मोती का माला है, दिस इज अ पर्ल नेकलेस. सो ईच पर्ल इज मोनोमर एंड टुगेदर दिस इज ए
पॉलीमर ऑफ पर्ल्स, मोती, ठीक है, नो प्रॉब्लम। सो समझ में आई बात, पॉली मीन्स बहुत सारा, मोनोमर मतलब सिंगल यूनिट, तो इसका मतलब क्या, बहुत सारा मोनोमर जुड़ेगा तो पॉलीमर बनेगा, और पॉलीमर को जब तोड़ेंगे तो अल्टीमेटली क्या बनेगा, मोनोमर बनेगा। एंड दिस प्रोसेस ऑफ ज्वाइनिंग मेनी मोनोमर टू फॉर्म पॉलीमर इज कॉल्ड पॉलीमराइजेशन। आपको समझाने के लिए दो एग्जांपल जो आप जानते हैं वो उठाए हम, ग्लूकोज से स्टार्च बनता है, सो इट स्टार्च इज ए पॉलीमर ऑफ ग्लूकोज, और ग्लूकोज इज ए मोनोमर टू मेक स्टार्च। बात समझ में आई, तो दिस इज मोनोमर, दिस इज पॉलीमर। बाबू देखो बहुत बड़ा बड़ा लिखने, आप ही लोग बोले हैं बड़ा बड़ा लिखिए सर, तो होता क्या है कि बड़ा बड़ा लिखने के चक्कर में एक कोड में हम दो ही डिफिनेशन लिख पाते हैं, तो ऐसे लिखेंगे तो समय जाएगा, ज्यादा ज्यादा कुछ लिख नहीं पाएंगे। सो आई विल राइट देन आई विल स्टार्ट द वीडियो, ओके ओके। सो एज आई हैव एक्सप्लेन्ड यू, दिस इज मोनोमर। ए मोनोमर इज ए स्मॉल मॉलिक्यूल विच कैन कंबाइन टूगेदर एंड टू एंड। याद होगा ग्लूकोज का एक एंड से दूसरा एंड, तो मतलब इधर का एंड दूसरे के एंड से, हेड टू टेल, एंड टू एंड इन लार्ज नंबर्स टू फॉर्म ए बिग मॉलिक्यूल। इस बिग मॉलिक्यूल को क्या कर रहे हैं, कॉल्ड पॉलीमर। सो दिस इज मोनोमर एग्जांपल, ग्लूकोज इज मोनोमर टू मेक स्टार्च। एक एग्जांपल दे दिए आपको ताकि दिमाग में आपके रहे बात। पॉलीमर, ए पॉलीमर इज ए वेरी बिग मॉलिक्यूल formed by the combination of a large number of small molecules. ये small molecules monomer हुआ, called monomer. Joined end to end by chemical bond. Chemical bond याद है, दिखाए थे कि ये glucose molecule है, ये glucose molecule है, और इन दोनों के बीच में एक chemical bond. This is the chemical bond. ये bond है, आप senior जाइएगा तो chemical bond समझिएगा. नेचुरल पॉलीमर स्टार्च समझाने के लिए, प्रोटीन समझाने के लिए लिखे हैं यहाँ पे, अदरवाइज आपको जानना क्या है, कॉटन, उल, सिल्क, ये सब नेचुरल पॉलीमर है। सिंथेटिक पॉलीमर क्या हो गया, नायलॉन, रेयन, पॉलिस्टर, ये सब लैब में बनाया जाता है या इंडस्ट्री में बनाया जा रहा है, इसलिए इसको सिंथेटिक पॉलीमर कहते हैं। पॉलीमराइजेशन, व्हाट इज पॉलीमराइजेशन, पॉलीमराइजेशन इज ए प्रोसेस ऑफ ज्वाइनिंग टूगेदर ए लार्ज नंबर ऑफ मोनोमर टू फॉर्म पॉलीमर, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड पॉलीमराइजेशन। सो आई थिंक यू मस्ट नॉट बी हैविंग एनी प्रॉब्लम इन अंडरस्टैंडिंग दीज थिंग्स। सो विथ कंप्लीशन ऑफ फाइबर, synthetic fiber means type of fiber I have explained, and synthetic fiber I have explained you what is polymer, what is monomer, what is polymerization. Next thing, we will jump into types of synthetic fiber. When we are talking about types of synthetic fibers, we are talking about nylon, rayon, acrylic, polyester, these are the example of synthetic fiber. So first we will see some point. Silk, you remember silk? Silk was first discovered, first obtained by Chinese, and what they did, they kept the silk secret, means how they prepare silk, they keep it secret for long time. So at that time, but the silk was so lustrous and so attractive, so everyone was attracted towards the silk. Since this silk was made by Chinese and they kept the process by which silk is obtained secret, no one knew how to make silk. So what scientists thought that we have to make a fiber, synthetic fiber, means which looks like silk, वो सिल्क के जैसा दिखना चाहिए, मतलब सिल्क के जैसा ही होना चाहिए।
सिंस सिल्क इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द सिल्क वॉर्म एंड इट इज ए एनिमल प्रोडक्ट एंड इट इज कॉस्टली टू ओवरकम दिस प्रॉब्लम बाई द एंड ऑफ 19th सेंचुरी मीन्स बाय द क्लोज टू द 19th सेंचुरी साइंटिस्ट फर्स्ट मेड ए फाइबर विच दे कॉल्ड रेयॉन. They called it rayon. This rayon fiber was made by cellulose. Cellulose means wood pulp. Wood pulp. Pulp समझाने के लिए एक थोड़ा सा बात आपको बता देते हैं. क्लास सेवन में आप पढ़े होंगे रिसाइकलिंग ऑफ द पेपर. जब रिसाइकलिंग ऑफ द पेपर कर रहे थे तो हम पेपर को छोटे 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 टुकड़े में काट के और मिक्सर ग्राइंडर में डांट के उसको पीस दिए थे. तो जो हमको जो वाटर में जो ऊपर पे वो स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स ऑफ पेपर का जो था उसको पल्प कहते थे. तो उसी प्रकार वुड का पल्प चूंकि सेल्युलोज का बना हुआ होता है. सेल वॉल इन द प्लांट सेल आप पढ़िएगा, आपको पढ़ाएंगे हम. जब सेल पढ़ाएंगे तब सेल्युलोज हम पढ़ाएंगे. बस अभी के लिए बस याद कर लीजिए सेल्युलोज मींस रेयॉन वाज मेड बाय सेल्युलोज और वुड पल्प. तो आप बोलिएगा सर अभी तो आप बोले सिंथेटिक फाइबर, अब आप बोल रहे हैं सर सेल्युलोज और वुड पल्प का यूज हुआ था. हाँ, सेल्युलोज और वुड पल्प वाज द स्टार्टिंग मटेरियल. दैट्स व्हाई रेयॉन इज आल्सो कॉल्ड एज सेमी सिंथेटिक फाइबर. इसको सेमी सिंथेटिक फाइबर भी कहते हैं क्योंकि स्टार्टिंग मटेरियल इज ए नेचुरल सब्सटेंस दैट इज वुड पल्प और सेल्यूलोज. सिंस इट रिजेंबल्स सिल्क सो दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड आर्टिफिशियल सिल्क. चूंकि ये रिजेंबल करता है ये सिल्क रेयॉन के जैसा सो इट इज कॉल्ड आर्टिफिशियल सिल्क. क्या बोलती है रेयॉन के जैसा नहीं, रेयॉन रिजेंबल करता है सिल्क के जैसा. दैट्स व्हाई रेयॉन इज कॉल्ड आर्टिफिशियल सिल्क. सो नेक्स्ट थिंग व्हाट आई एम सेइंग हियर दैट सिंस सिल्क वाज एनिमल प्रोडक्ट उसमें एनिमल को मारना पड़ता था. सिल्क वॉर्म को मारते थे तब जाकर उसमें से हमको कुकून को कुकून में जब प्यूपा होता था तो उसको मारते थे तब जाके हमको सिल्क ऑब्टेन होता था. तो ये एक थोड़ा सा क्रूएल मेथड है और ये थोड़ा सा नेचुरल लैब में बनाने वाला है. तो इथिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से ये ज्यादा बेहतर हुआ इसके कंपैरिजन में, ये ज्यादा बेहतर हुआ सिल्क के कंपैरिजन में. दूसरी बात, सिल्क बहुत महंगा होता था, रेयॉन इसके कंपैरिजन में बहुत सस्ता है. इट इज चीपर, लॉट मच चीपर देन सिल्क. ओके, सो इट इज ऑल्सो कॉल्ड आर्टिफिशियल सिल्क. इट इज यूज इन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज. रेयॉन का यूज क्या है, इट इज यूज इन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज. इट इज मिक्सड विद द कॉटन, समटाइम्स इट इज मिक्सड विद कॉटन टू मेक बेडशीट्स. बेडशीट्स बनाने में भी रेयॉन का यूज होता है. समटाइम्स दिस रेयॉन इज मिक्सड विद उल, ऊन के साथ मिला के इसको कारपेट वगैरह बनाने का भी काम करते हैं. ये रेयॉन का यूज और होता है टू मेक बैंडेजेस, जो घाव वगैरह होता है उसमें बैंडेजेस बनाने में भी रेयॉन का यूज होता है. सो आज भर के लिए सिर्फ रेयॉन ही रहने देते हैं. आई विल पॉज द वीडियो, आई विल राइट इट, देन यू विल राइट फ्रॉम देयर. ओके, देन वी विल सी कमिंग नेक्स्ट सिंथेटिक फाइबर. सो एज आई हैव टोल्ड यू टाइप्स ऑफ सिंथेटिक फाइबर कैन बी रेयॉन, नायलॉन, acrylic, polyester, spandex, different type of synthetic fibers are there. So we will see one by one. So in today's video we will end with this one. This is rayon. Rayon, it is a synthetic fiber prepared from cellulose obtained from wood pulp by various chemical processes. Means it is a synthetic fiber prepared from cellulose by various chemical processes. ये एक synthetic fiber है जो बनाया गया है various chemical processes के मदद से with the help of cellulose. और ये cellulose कहाँ से obtained हुआ? From wood pulp.
इट इज मेड फ्रॉम सेल्यूलोज सो इट इज ए सेमी सिंथेटिक फाइबर means it is not completely synthetic fiber. Nylon is the first fully made means fully synthetic fiber. Nylon जो है दुनिया का सबसे पहला synthetic fiber है जो बनाया गया था. इसका interesting नाम है, देखिए nylon. N से new, Y से york, LON से लंदन. ये नायलोन जो है सबसे पहली बार न्यूयॉर्क और लंदन में एक साथ बना था, इसलिए इसको नाम दिया गया नायलोन. NY फ्रॉम न्यूयॉर्क, LON फ्रॉम लंदन. सो दिस इज नायलोन. ओके, सो दिस इज द फर्स्ट फुल्ली सिंथेटिक फाइबर. Means ये टोटली जो है ये लैब में बनाया गया था. दिस वॉज द फर्स्ट फुल्ली मेड सिंथेटिक फाइबर. सो दिस इज ए सेमी सिंथेटिक फाइबर. ओके, नो प्रॉब्लम. सो इट रिजेंबल सिल्क सो इट इज कॉल्ड आर्टिफिशियल सिल्क. ये सिल्क के जैसा दिखता है इसलिए इसको आर्टिफिशियल सिल्क कहते हैं. इट इज चीपर देन सिल्क, ऑब्वियसली आई हैव टोल्ड यू, एंड कैन बी डाइड इनटू डिफरेंट कलर्स. इसको डिफरेंट कलर्स में कलर किया जा सकता है. यूजेस ऑफ रेयॉन, क्या क्या यूज है. इट इज यूज टू मेक फैब्रिक इन टेक्सटाइल इंडस्ट्री. कपड़े की इंडस्ट्री में इसको यूज करके कपड़ा फैब्रिक बनाया जाता है, फाइबर से फैब्रिक बनाया जाता है. इट इज मिक्स विद द कॉटन टू मेक बेडशीट्स एंड ड्रेसेस. इट मीन्स रेयॉन. रेयॉन इज मिक्स विद कॉटन टू मेक बेडशीट ड्रेसेस ईटीसी. इट इज मतलब रेयॉन इज मिक्स विद वूल टू मेक ब्यूटीफुल कारपेट्स. कारपेट्स बनाने में इसका यूज होता है. इट इज मीन्स रेयॉन इज यूज टू मेक बैंडेजेस फॉर सर्जिकल ड्रेसिंग ऑफ wounds. So I think this much is sufficient for today. Next we will see in coming video. Okay, thank you.